टॉपिक है साउंड ऑफ सी। सी की सीन की आवाज़। इससे पहले वाली वीडियोस में हमने सी की काफ की आवाज़ पढ़ी, वो मैं रिकॉल करता जाऊं। सी जब काफ की आवाज़ देता है तो उसके लिए जो डिक्शनरी में सिंबल होता है वो छोटा के होता है, लेकिन जब सी सीन की आवाज़ देता है जो कि साउंड हम पढ़ रहे हैं तो इसके लिए जो डिक्शनरी में सिंबल आता है वो छोटा एस होता है और इसको सीन प्रोनाउंस किया जाता है। इसके एग्जांपल्स को देखते हैं। पहली एग्जांपल है सेरिबेलम। सेरिबेलम, इसमें सी जो है वो सीन की आवाज़ दे रहा है। दूसरी एग्जांपल सर्कल, इसमें भी सीन की दे रहा है। तीसरी फोर्स, फोर्स इसमें भी सी जो है वो सीन की दे रहा है। चौथी सिगरेट, सिगरेट इसमें भी जो सी है वो सीन की आवाज़ दे रहा है। इन तमाम एग्जांपल्स में सी जो है वो सीन की आवाज़ दे रहा है और इसका जो डिक्शनरी में सिंबल आ रहा है वो छोटा एस है। इसके अलावा जो सिंबल्स आपको नज़र आ रहे हैं वो इससे पहले वाली वीडियोस में आप पढ़ चुके हैं। अगर आपने अभी तक वो नहीं देखी तो लर्नर्स ग्रुप पर ज़रूर जाएं, वीडियोस देखें, लाइक करें।